सही भाइयों को मेरा नमस्कार है भाई। काले नत्ते मुंह दुले कबूतर का भाई शौक कीजिए आज। ये इसकी आंखों का शौक करवाते हैं आपको। ये देखिए भाई, बहुत ही पुरानी आंखों में ये लाल गंडे कैच मार रखी है भाई। बहुत ही नायाब चीज है ये अब देखने को भी नहीं मिलती। ये इसके पंजों का शौक कीजिए भाई। ये देखो भाई।